ना भैया तुम चलो क्यों भाई मैं अभी वॉशरूम कर रहा हूँ यहाँ पे तेरी तो भाई भाई से सही में गांड पट रही मेरी। तो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो गाइस अब आज हम आपको एक ऐसी हॉन्टेड लोकेशन दिखाएंगे जहां पर आपको शायद रात में बिल्कुल नहीं आना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं। अभी आप देख चुके हो हम कैसे कैसे जा रहे हो, कैसी लोकेशन है, बिल्कुल जंगल है वो जंगल। तो हाँ, हम यहाँ पर पहले कभी नहीं गए, बट ये दो दोस्त आगे जा रहे हैं ना, इन्हें पता है। ये यहाँ पे एक दो बार आ चुके हैं, तो हम यहाँ पे वीडियो शूट एंड फ़ोटो खींचने आए हैं और धीरे धीरे हम दिखाएंगे। देखो क्या क्या नज़ारा है। और ये हूँ मैं। गाइस आज देखते क्या होएगा। गाइस ये देखो, ये है वो घर। अब हम इसके अंदर जाके आपको दिखाते हैं इनका नज़ारा अंदर का। वो भाई यार तो सोवियत यूनियन का पता नहीं किधर नाम से साइन कर गया ना भैया तुम चलो क्यों जो हनी सिंह मेरा फोटो तो तगड़ी हो बाबा। भाई मैं अभी वॉशरूम कर रहा हूँ यहाँ पे तेरी तो भाई भाई से सही में गांड पट रही मेरी। भाई बहुत गांड पट रही है यहाँ पे। तो बाइक लोग हैं। हाँ लोग ना भाई बिल्कुल सन्नाटा सन्नाटा वही बना रहा हूँ। अगर फ्री टाइम तो बताओ क्या होता है। वो है मेरा कॉलेज का जो एक कॉलेज बंद हो चुका है। अच्छा अब माँ का तो बहुत सुना। भाई साहब हॉन्टेड बहुत ठीक है। कहाँ को ले जाओगा? क्या है? ओ भाई देखना भाई, भाई कितना अपना तेरी बहन की ओ भाई देख लो भाई बहन चोदों गांड फट पड़ी। वीडियो बनाई अजी हाँ भाई हम और ऊपर चले गए। अभी यहाँ से छत पर चले गए। देख लो गाइस कितना गंदा भाई साहब सीन है और डरावना। यहाँ डर वैसे लग रहा है। और यहाँ कैंट एरिया भी है यहाँ पे। यहाँ देखो मजे मजे में भैया। ये मॉडल है, ये कैमरा मैन है और मैं व्लॉगर। यहाँ स्टार्ट है भैया। और यहाँ जंगल ही जंगल चारों तरफ। ये देखो इधर मोहल्ला कैसे घर वर से हैं भाई। सही में बहुत अपने मेरठ में भी अच्छी जगह है, बढ़िया जगह है देखना। हॉन्टेड भाई किसी को व्लॉग बनाना है या घूमना है, किसी को यहाँ पर आ दो। बहुत अच्छी जगह है। यहाँ गांधी बाग के सामने है भाई। ये रहा भाई बकचोदी। लोग बना लोग तो थोड़ा तिरछा हो जाए यार, बेकार आएगी। देख लो गाइस यहाँ पे ये खड़ी हमारी दोनों बाइक। ये मॉडल हाँ तो जो भी है ना
ये लास्ट के 10 दिन बोले पिछले बनाते ही शुरू के 10 दिन आया। तो गाइस देखिए आज हम यहाँ पे आए थे वीडियो बनाने। कैसी जगह है ये? तो आज ये इतना डरावना है, अगर यहाँ पे हम रात को ही खिलाएंगे तो फटके 4 हो जाएगी। अब तो फिलहाल हम 4 आए थे, अरे के लाएंगे तो फटके 4 हो जाएगी। अभी देखो मैं तुम्हें बाहर का लुक को दिखाता हूँ, पर जगह जो है एकदम एंटिक है, बहुत ही भयंकर। ये देखिए ये था खंडर और हरियाली, ये देखो ये देखो यार मेरी बाइक की वीडियो तो बना दे, तू भी जब कही थी। ये देखो। तो गाइस वीडियो तो हमने बना ली, पर यहाँ गांड पर अंदर भाई कोई भी अकेला बंदा आ नहीं सकता। और देखो यहाँ मॉल, हम जा रहे हैं। अब हम दूसरी लोकेशन जा रहे हैं भाई। हो गया ये है भाई साहब बहन की जो तुम गांड पे आओगे जरूर बाइक खड़ी करके। अबे रहनदार चल ही रहे, फिर एक वीडियो एक ही टी शर्ट में कपड़ों में ही तो है ना भैया उस वीडियो की क्लिप रह रही है अभी, तो यहाँ पे भी बन सके। ओए एक काम कर, इस रास्ते पे कोई ले ले। हाँ यहाँ की क्लिप ले ले। तो एक गांड फट जाओगी, बोला अगर एक सांप ने डंक मार दिया। हाँ फिर वो ना वो सीन ना होने का, वो चूस के निकाल दे। हाँ इधर भी सही है, हिसाब क्या सही से पहन ले। It's caught in the crossfire.